हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसे कि हमारे पास 4440 का एम्पलीफायर बोर्ड है दोस्तों। अगर आपके एम्पलीफायर में किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सारी ही प्रॉब्लम का सोल्यूशन इसमें करना बताएंगे। ठीक है दोस्तों। तो पहले दोस्तों वीडियो को आप ध्यान से देखना। वीडियो अच्छी लगे वीडियो लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर देना। ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करें दोस्तों। पहले तो हम अपनी प्लेट को इस तरह से मोड़ लेंगे। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों में बारी आती है, जैसे कि हमारे इसमें कभी कभी मान लीजिए एक चैनल हमारा बचता है, एक चैनल नहीं बज रहा है दोस्तों। तो उस प्रॉब्लम में किस तरह से इसमें सोल्यूशन करना है, ठीक है दोस्तों। तो उस बारे में आपको बताऊं। इसमें जैसे मान लीजिए हमारा एक चैनल बज रहा है, एक चैनल नहीं बज रहा है। ठीक है दोस्तों। पहले तो हमको प्लेट को इस तरह रख लेना है। आपको प्लेट देख लेना है आपकी 4440 की प्लेट, जैसे जैसे हमारे पास ये वाला बोर्ड है। अगर आपके पास ये हो या दूसरा बोर्ड हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं इसमें सारे आपको बोल्ट चेक करके, मतलब बोल्ट चेक करके बताऊंगा कहाँ कहाँ पे कितने कितने बोल्ट आना चाहिए, तब आपकी एम्पलीफायर बिल्कुल ठीक है। ठीक है दोस्तों। हमने जैसे कि हमारे यहाँ पर लगा देते हैं माइनस, जैसे ये वाला वायर है, ये वाला हमारा माइनस में इस तरह से अटैच कर देंगे दोस्तों। हमारे यहाँ पर ये एम्पलीफायर में करंट आ गया। ठीक है दोस्तों। आपको मीटर को इस तरह से सेट कर देना है 20 पे। उसके बाद हम दोस्तों माइनस वाली ये पिन लेना है। माइनस वाले को दोस्तों आपको यहाँ पर पहले तो 12 वोल्ट यहाँ पर पूरे क्लियर ही आपको चेक कर लेना है। यहाँ पर हमारे देख सकते हो दोस्तों हमारे कितने वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों। हमारे यहाँ पर दिखा रहा है 11 वोल्ट। ठीक है दोस्तों। ये आप लोग देख सकते हो 11 वोल्ट दिखा रही है कुछ। अब दोस्तों हमें इन वोल्टों को 11 वोल्ट कहाँ पे कितने कितने आने चाहिए, जो आपकी दोस्तों माइनस वाली पिन होती है वो दोस्तों आपको यहाँ पर ही लगी रहने देना है। ठीक है दोस्तों। इस तरह से माइनस वाली पे यहाँ पर लगी रहने देना है। ठीक है दोस्तों। अब आपको दोस्तों मान लीजिए ये वाला चैनल वर्क नहीं कर रही है, ये वाला चैनल वर्क नहीं कर रहा। अगर ये वाला चैनल वर्क नहीं कर रहा तो दोस्तों हमारे यहाँ पे पिन करना है 1 2 3 4। 4 नंबर पिन पे हमारे आपको चेक करना है दोस्तों हमारे यहाँ पे वोल्ट आ रहे हैं या नहीं। अगर आपके दोस्तों यहाँ पर वोल्ट बिल्कुल सही आ रहे हैं, जैसे कि हमारे यहाँ पर एक दोस्तों आप यहाँ से देखना, यहाँ पर दोस्तों एक हमें एक जंपर मिलता है। ठीक है दोस्तों। ये हमारे यहाँ से, जैसे हमारा यहाँ से जंपर दोस्तों यहाँ पर आता है। ठीक है दोस्तों। किसी किसी में दोस्तों यहाँ पर जंपर नहीं होता, किसी किसी में दोस्तों रेजिस्टेंस होती है जो फ्यूज रेजिस्टेंस कहलाई जाती है। जैसे अब जो बोर्ड आने लगे हैं, पहले वाले अगर इसमें का बोर्ड हो दोस्तों उसमें तो जाहिर सी बात है कि उसमें जंपर आता है। ठीक है दोस्तों। अब जो आने लगे हैं दोस्तों उसमें कहीं ना कहीं में रेजिस्टेंस मिलती है सेफ्टी के लिए। ठीक है दोस्तों। जैसे कि रेजिस्टेंस हमारी खराब है तो वहाँ पे आप 4 नंबर पिन पे इस तरह चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों। जैसे हमें दोस्तों इस तरह चेक करेंगे तो हमारे यहाँ पर देखिए 11 वोल्ट पूरे शो कर रहे हैं हमारे यहाँ पर। एक आप 4 नंबर की ही अगर आप आसपास देखो वहीं पे आपको रेजिस्टेंस मिलेगी, और कहीं पे वो 4440 में जितनी भी 4440 की आईसी है उसमें 4 नंबर पर दोस्तों 12 वोल्ट दिए जाते हैं। आपको इस बारे में दोस्तों पता होना बहुत जरूरी है। ठीक है। चाहे आप पिन को इस तरह से ऐसे लगा के देख लें तब भी आपके अगर 12 वोल्ट आना चाहिए। अगर दोस्तों आपके 12 वोल्ट नहीं आ रहा तो आपकी वाली रेजिस्टेंस फूक गई है या आपकी वाली रेजिस्टेंस खराब हो गई। ठीक है दोस्तों। अगर पहले तो आपको इस तरह चेक कर लेना है दोस्तों दोनों आईसी। ठीक है दोस्तों। उसके बाद पहले हमने यहाँ पर चेक कर लिए। ठीक है दोस्तों। 11 वोल्ट पूरे आ रहे हैं। अब दोस्तों हमें इसमें दूसरा काम क्या करना है, दूसरा काम हमें करना है इसमें दोस्तों स्पीकर वायर हमें इसमें ऐड कर देना है। जैसे ये वाला दोस्तों हम स्पीकर वायर है। ठीक है दोस्तों। हम दोस्तों वॉल्यूम हमारी दोनों की कम है, स्पीकर वायर को हम इस तरह से ऐड कर देना है। जैसे ये हमने इधर लगा दिया और ये वाला हमने इधर लगा दिया। अब दोस्तों हमारी यहाँ पर आप देखना दोस्तों 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 नंबर पिन पे हमारी दोस्तों ऑडियो आना चाहिए। ठीक है दोस्तों। हमारे यहाँ पर इसकी ऑडियो आ रही है दोस्तों। ये हमारी आईसी का पूरा सेक्शन ठीक है। आप लोग पूरे दोस्तों ध्यान से वीडियो को देखने से कि आपसे कोई भूल चूक ना हो जाए। हमारे यहाँ पर ये पूरा सेक्शन इसमें ठीक है। ठीक है दोस्तों। जैसे अब दोस्तों हम यहाँ पर लाएंगे दोस्तों, यहाँ पर भी हम अपनी ऑडियो चेक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी यहाँ पर भी ऑडियो आ रही है। ठीक है दोस्तों। हमारी यहाँ पर भी ऑडियो आ रही है तो साला ये दोनों हमारे सेक्शन बिल्कुल ठीक। अगर दोस्तों हमारे यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रही हो, ठीक है दोस्तों, अगर हमारे यहाँ पर दोनों चैनल में दोस्तों ऑडियो नहीं आई तो आप समझ जाए दोस्तों आपकी आईसी खराब है। आपको अपनी आईसी फटाक से चेंज करना है। अब दोस्तों उसके बाद भी आपको क्या करना है, अब दोस्तों मान लीजिए आपकी दोनों आईसी ठीक है तब भी हमारा एक चैनल वर्क नहीं कर रहा, दोस्तों उसे आपको किस तरह चेक करना है। आप दोस्तों यहाँ पर एक चेक करना है, यहाँ पर आपको ऑडियो वाली लाइन में आप दोस्तों एक रेजिस्टेंस देखोगे। ठीक है दोस्तों। जैसे ये वॉल्यूम में आप कभी भी चेक करना दोस्तों, वॉल्यूम के बीच में हमें दोस्तों एक रेजिस्टेंस मिलती है जो आवाज को फिल्टर करती है। जिसकी फ्रीक्वेंसी होती है वो थोड़ी सी हल्की, मतलब लो रहती है, मतलब ज्यादा हैवी नहीं होती, जिससे कि हमारे कभी भी मान लीजिए कभी कभी मतलब कभी कभी आउटपुट में हम गलत ऑडियो देते तो इसलिए हमारी वो दिक्कत ना आ जाए, इस चक्कर में वो वहां पर एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलती है। ये वाली दोस्तों लाइन देख रहे हो तो यहाँ से दोस्तों एक रेजिस्टेंस गई है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों। ये होती है हमारी ऑडियो। ऑडियो हमारी यहाँ से जाती है दोस्तों वॉल्यूम पे। वॉल्यूम पे इसकी ये हमारे पास वॉल्यूम है। ठीक है। हाँ यहाँ पर दोस्तों आप देखना दोस्तों हमारी यहाँ से ऑडियो जाती है, यहाँ से हमारी ऑडियो निकलती है। ठीक है। तो उस बीच में तो हमारी आती है वॉल्यूम। ठीक है दोस्तों। वॉल्यूम पे भी आपको बीच वाली पिन पे अटैच करके देखना है कि हमारी वहाँ पर ऑडियो आ रही है नहीं। अगर वहाँ पर हमारी ऑडियो बिल्कुल ठीक आ रही है तो दोस्तों आपकी ये सेक्शन पूरा सही है।
ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपकी अगर दोस्तों पूरा ही ये सेक्शन ठीक है तो आपका ओके है, और उसके बावजूद भी आपकी वो ऑडियो नहीं आ रही है तो उसको आपको आईसी चेंज करना ही पड़ेंगे। तो उस सिचुएशन में आपकी दोस्तों आईसी खराब होगी। ठीक है दोस्तों, ये हो गया पहला, ये हमारा पहला स्टेप हो गया जो हमारा आपको क्लियर कर दिया। अब दोस्तों बात आती है कि किसी किसी एम्पलीफायर 4440 के बोर्ड में उसमें बेस हमारी नहीं बजती, जैसे बेस टेबल छनकार कुछ भी नहीं बजता दोस्तों, उसे हम किस तरह चेक करेंगे दोस्तों, उसे हम इस तरह चेक करेंगे तो दोस्तों उसे आप समझ लीजिए। हमें दोस्तों इस तरह से पिन लगे, पहले तो हमें इस तरह से समझ लेंगे। यहाँ पर आपको दोस्तों दो ट्रांजिस्टर मिलेंगे देखने को, ठीक है दोस्तों, दो ट्रांजिस्टर। ये ट्रांजिस्टर कभी भी मैंने आज तक जितनी भी एम्पलीफायर ठीक ठीक करे उसमें कभी भी किसी में मैंने खराब नहीं देखे, ये बहुत कम ही खराब होते हैं। ठीक है दोस्तों, और अगर बाई चांस अगर आपके पास ये प्रॉब्लम आ जाए कि उसमें बेस स्टेबल नहीं बज रहा तो दोस्तों आपको किस तरह चेक करना, आपको पिन को इस तरह रख लेना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप दोस्तों देखोगे प्लस वाली लेग पे यहाँ पर हमारी रेजिस्टेंस हमारी एक मिलेगी रेजिस्टेंस देखने को, ये हमारी दोस्तों 1K की रेजिस्टेंस होती है। ठीक है दोस्तों, 1K की रेजिस्टेंस होगी ये दोस्तों हमारी, यहाँ पर ये आप देख रहे हो दोस्तों 1K की रेजिस्टेंस है। ठीक है दोस्तों, ये हमारी दोस्तों 1K की रेजिस्टेंस है दोस्तों। इस 1K की रेजिस्टेंस पे अब दोस्तों करना क्या होता है दोस्तों, हमारे यहाँ पर आप इस तरह अटैच करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हो दोस्तों 11 वोल्ट दिखा रहे हैं, और दोस्तों आपके यहाँ पर ही नीचे बेस बोर्ड, ये दोस्तों बेस बोर्ड होता है इसका 4440 का, ये वाला नीचे वाला जो आप दोस्तों देख रहे हो ये दोस्तों बेस बोर्ड। ठीक है दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम होगी तो दोस्तों आपको हमारी यहाँ पर ऑडियो नहीं मिलेगी। अगर हमारे यहाँ पर दोस्तों ऑडियो नहीं मिलेगी तो दोस्तों हमारी जो ऑडियो मतलब जो हमारे स्पीकर वगैरह होगी उसमें बड़ी गंदी ही आवाज़ आएगी निकल के यहाँ से दोस्तों। हमारे जैसे कि हमारे यहाँ पर 11 वोल्ट है, यहाँ पर दोस्तों 1 वोल्ट कम हो गया, हमारे यहाँ पर हो गया 10 वोल्ट। ठीक है दोस्तों, हमारे यहाँ पर वोल्ट आना चाहिए। अगर हमारे यहाँ पर वोल्ट नहीं आया दोस्तों, हमारे यहाँ बीच में 1K की रेजिस्टेंस लगी हुई, ये रेजिस्टेंस तब खराब होती है दोस्तों हमारे यहाँ पर गलत करंट दे दो। जैसे कि मान लीजिए हमारे यहाँ पे हमने माइनस पर उल्टा लगा दिया हो, या हमने ज़्यादा वोल्ट दे दिया 40 45 46, इस तरह से आपने अगर सूर्य सूर्य पैनल से लगा दिया तब भी आपकी दिक्कत होती है। या आप इस साइड से अगर यहाँ पर इस साइड से अगर आप गलत करंट देते हो, जैसे कि आपको यहाँ पर कनेक्शन नहीं करने 12 वोल्ट गलती से लोग कहीं भी लगा देते हैं तो उससे आपकी रेजिस्टेंस खराब होती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको चेक करना है हमारे यहाँ पर वोल्ट 10 वोल्ट आना है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर तो दोस्तों यहीं से हमारा करंट गया दोस्तों यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों एक रेजिस्टर हमें नीचे मिलती है, वहां पर हमारे हो जाते हैं यहाँ पर 5 वोल्ट। आप दोस्तों ट्रांजिस्टर पर देखना दोस्तों, कलेक्टर वाली पिन पे दोस्तों आपको यहाँ पर 5 वोल्ट देखने को मिलेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, कलेक्टर मीटर बेस होता है। ठीक है दोस्तों, कलेक्टर वाली पिन पे आपको यहाँ पर दोस्तों 5 वोल्ट मिलेंगे देखने को, और दूसरे वाले ट्रांजिस्टर पे आपको 5 वोल्ट ही मिलेंगे देखने को। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, आपको और दोस्तों ऑडियो ऑडियो वाली आपको जैसे ये वाली होती है तो दोस्तों दो रजिस्टर, इस पे हमें दोस्तों 0.36 वोल्ट में देखने को मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारे यहाँ पर ऑडियो हमारी आती है। आपको दोस्तों इस तरह से आपको चेक कर लेना। ठीक है दोस्तों, हमारे यहाँ पर दोस्तों आपके अगर परफेक्ट 10 वोल्ट आ रहे हैं तो आपका बेस बोर्ड ठीक है दोस्तों। अगर नहीं आया तो आपको दोस्तों यहाँ पर ये वाली रेजिस्टर जो बीच में लगी बनती है वो रेजिस्टर आपको 100% चेंज करना पड़ेगी दोस्तों। अगर आपके 4440 में दोस्तों हमारे यहाँ पे 4 नंबर पिन 12 वोल्ट नहीं आ रहा है दोस्तों, उसके बीच में जो दोस्तों पीएफ या कंडेंसर या रेजिस्टेंस लगी हुई वो दोस्तों आपको चेंज करना होगी, आपकी 100% वॉइस ठीक हो जाएगी। और दोस्तों उसके बावजूद भी अगर आपकी वहाँ पर बोल्ट वगैरह सब कुछ ठीक है तो वहाँ पर आपको 100% आईसी को चेंज करना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, आई होप दोस्तों आप लोग वीडियो पसंद आई, वीडियो पसंद है तो वीडियो लाइक कमेंट एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय दोस्तों। फिलहाल आई होप दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गई हो।